left-wing extremist areas have been reduced to only 3 districts. So I told them what I required for us to continue to combat this left-wing extremism. I was just now here at Odisha Bhavan, had a meeting about the expected cyclone Gulab, which is expected tonight in Odisha, in around 10 districts, and what precautions have to be taken about that. 2 press releases, one on the Home Minister's meeting, and the second about the expected cyclone, will be detailed press releases will be circulated to you right now. Mr. Chief Minister, sir, are you satisfied with the arrangements your government has made for the affected areas? Well, we've just had a detailed meeting, and I think thorough arrangements have been prepared. Go back. Let them walk. There is a talk between major political parties on caste-based census. What is your comment on caste-based census? Sir, to add this, the government of India has filed an affidavit in the Supreme Court. Due to administrative reasons, BJD has always supported caste-based reservation, and it will give a little later to Prime Minister. Now, what is your stand now, sir? We are examining the whole matter very thoroughly, and we'll come up with a solution very soon. Sir, I beg your pardon? Are you support or not caste-based census? We will do whatever is sensible for our people. Room ko kyun? आपने दासक शुणुते दिल्ली ओडिशा भवन में मुख्यमंत्री नवीन पटनायक बात्यार स्थिति को नहीं जहाँ कहते पूरा सरकार सजग अच्छा पूरा प्रशासन सजग अच्छी जे कौली भाव लोक स्थानातरित लोक निकट में कमी सब सुविधा पहुँची पार कहीं बात्यापर बना आशंका देखा तेणु पूर्वर सरकार एक सूचाई जो जिलागुड़िक विशेषकर प्रभावित हो जिलार जिलापाल आलर्ट कर छुट्टी को बातिल कर 24 घंटिया कंट्रोल रूम खोल लोकों पर नजर रखा स्थिति उपरे नजर रखा एवं जो रही अंचलवासी जो मैंने रही विशेषकर गंजाम और गजपति जेहेतु बात्या द्वारा प्रभावित हो तेणु यही दुई जिला को बेसी फोकस करठार जो मैंने रही समुद्रकूल अंचलवासी केमती स्थानातर कर सुरक्षित भावे से केमती सुरक्षित भावे रहीपर शुखिला खाद्य से निकट में पहुँची पार विशेषकर बात्या लगातार बर्षा जारी रत्या सहित पवन रेग सहित बर्षार परिमाण बढ़ तेणु बात्या परवर्ती समय बन्यार आशंका देखा देउछि तेणु केमती पानी को जो जल जमी रमती निष्कासन तेणु पानी पंप आवश्यकता रही अलर्ट कर विशेषकर जो जिलापाल रही जो विशेषकर सातटी जिला को रेड अलर्ट जारी कर सात जिलार जिलापाल पूरा घटना उपर नजर रखा कौपाई छुट्टी बातिल कर विशेषकर गंजाम गजपति दुईट जिलार जिलापाल फोकस करने को कशेषकर जो लोक रही स्थानातरण केमती कर सुरक्षित स्थान में तेज पुणी थे शुणी नि कौन कहते मुख्यमंत्री नवीन पटनायक बात्या को Fortunately, Odisha's left-wing extremist areas have been reduced to only 3 districts. So I told them what I required for us to continue to combat this left-wing extremism. I was just now here at Odisha Bhavan, had a meeting about the expected cyclone Gulab, which is expected tonight in Odisha, in around 10 districts, and what precautions have to be taken about that. 2 press releases, one on the Home Minister's meeting, and the second about the expected cyclone, will be
detailed press releases will be circulated to you right now. Mr. Chief Minister, sir, are you satisfied with the arrangements the administration, your government has made for the affected? Well, we've just had a detailed meeting, and I think thorough arrangements have been prepared. आसवा परवर्त खबर को मन के बात रे कलाहांडीर कथा कहले प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी कलाहांडीर पतात साहू देढ़ एकर जमीरे औषधीय प्लांट करिछंती। ए औषधीय प्लांट द्वारा अनेक दुरारोग्य दूर हो पारिबोली कहिछंती प्रधानमंत्री। पकायत साहू को उद्यम समस्त प्रेरणार उत्स। औषधीय प्लांट को प्रोत्साहन देवाक आयुष मंत्रालय कार्य करुछि। मोदी कहते पतात साहू औषधीय प्लांट को नहीं डॉक्यूमेंटेशन कर। हमारे देश में पारंपरिक रूप से ऐसे नेचुरल प्रोडक्ट्स प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं जो वेलनेस यानी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। ओडिशा के कालाहांडी के नांदोल में रहने वाले पतायत साहू जी इस क्षेत्र में बरसों से एक अनोखा कार्य कर रहे हैं। उन्होंने 1.5 एकड़ जमीन पर मेडिसिनल प्लांट लगाए हैं। यही नहीं, साहू जी ने इन मेडिसिनल प्लांट्स को डॉक्यूमेंटेशन भी किया है। एबे आसीबा बात्या गुलाब संपर्कित खबर को माड़िया सूची। बात्या गुलाब आज मध्यरात्रि रे दक्षिण ओडिशा निकट रे छुईब स्थलभाग। कलिंगपाट्टनम एवं गोपालपुर मध्यरे स्थलभाग छुईब सामुद्रिक झड़ गुलाब। राति 9टा परे आरंभ हेब लैंडफॉल प्रक्रिया। ए प्रक्रिया 3 घंटा पर्यंत चलिब। ए समय पवन रेग घंटा प्रति 70-80 किलोमीटर रहिब। पवन रो सर्वाधिक बेग 90 किलोमीटर प्रति घंटा पर्यंत रहिपारे। लैंडफॉल समय गंजाम और गजपति सर्वाधिक प्रभावित हेब। दुई जिले पवन रेग घंटा प्रति 75-85 मध्य रहिब। लैंडफॉल समय आकस्मिक बन्या और लैंडस्लाइड हेबार मध्य संभावना रही। सेपरी पूरी खोर्धा नवरंगपुर रायकड़ा कंधमाल कोरापुट और मलकानगिरी भी पवन रेग घंटा प्रति 45-55 किलोमीटर रहिब। समय समय 65 किलोमीटर बेगरे झटका पवन मध्य बहिपारे। लैंडफॉल 12 घंटा पर्यंत अवपात रूप रहिब गुलाब। यार प्रभाव में आसंता काली मध्य वर्षा जारी रहिब। वर्तमान सुधा चांदबाली रे सर्वाधिक 21 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड करा जाइछि। जहाँ वर्तमान तार स्थिति रोचे लास्ट जो 6 घंटे घंटा प्रति बेग जोटा रही 10 किलोमीटर बेगर गति करुँ पश्चिम दिगरे यहाँ गति करा छड़ा यार जो वर्तमान दूरता रोचे गोपालपुर ठार पाखापाखि 270 किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व दिगरे रोचे एवं आमर कलिंगपाट्टनम ठार पाखापाखि 330 किलोमीटर दूर रोचे। जहाँ अनुमान कर आज मध्यरात्रि पाखापाखि आम जी कह 9टू पर आपणकर जो लैंडफॉल प्रोसेस प्रक्रिया जो उपकूल छुईबार प्रक्रिया आरंभ हमारे संभावना रोचे। तापर आपणकर गोटे सामुद्रिक झड़ हिसाब से लैंडफॉल करवा समय सामुद्रिक झड़ भाव लैंडफॉल कर पवन रेग से ही समय 75-85 झटका पवन 95 किलोमीटर पर्यंत रहीबार संभावना रोचे। ता छड़ा आमर जोटा कि वर्तमान जो तार स्थिति रोचे समुद्र मध्य पवन रेग 70-80 झटका पवन 90 किलोमीटर पर्यंत रोचे। गत काली जो आम वार्निंग जारी कराइला पाखापाखि 7 जिला को रेड वार्निंग जारी कराइला सीटा आज बलवत्तर अच्छी जोटा कि आम वर्षापी गोटे दुईट स्थान में 20 सेंटीमीटर रु अधिक वर्षा हमारे संभावना रोचे और कि स्थान में आम 12-20 सेंटीमीटर पर्यटन वर्षा संभावना रोचे। जहाँ बर्तमान
अति प्रबल वर्षा आशंकर गजपति जिलार 755 लोक सुरक्षित जगह को स्थानांतरित होती अर्थात गत काली सुधा सूचना रही है। गजपति जिलार 7 ब्लॉक पर 7 नोडल ऑफिसर नियुक्त होती 55 आश्रयस्थली प्रस्तुत रही। गंजाम बुगुड़ार बाघुआ नदी कूल गांव लोकों सतर्क कर प्रशासन पक्ष वर्षा और पवन जो कच्चा घर और कांथ भुशुड़ा सह ग उपड़ आशंका रही। बन्या परिस्थिति सृष्टि फसल नष्ट आशंका रही। समय समुद्र अशांत रोथिबारु 27 तारीख जाए मत्स्यजीवी को समुद्र को जीवा बारण कर पारादीप धामरा बंदर में 3 नंबर सतर्क सूचना जारी कर गोपालपुर बंदर में 3 नंबर सतर्क सूचना जारी हो। गुलाबर ल्यांडफल प्रक्रिया जितेबले पाखे आसूची सेतेबले निश्चित भाव कहीपर समुद्र उपकूलवर्ती अंचलगुड़ी बेस विपदगामी सृष्टि हो परिप्रेक्षी में जब देखा गंजाम जिला चिकिटी ब्लक रामायापाटना बेस विपदपूर्ण अंचल वर्तमान समय में रामायापाटना रही विशेष भाव आपण को आम चित्र देखा ये हूँ रामायापाटना जे प्रथम करिकी विशेष भाव आज सका वर्तमान समय लहड़ी आसिकी गाँ भर को सामान पिटी एवं गोटे पर गोटे समुद्र आ भर को संपूर्ण भाव गोटे पर गोटे घर प्रवेश करशेष भाव जो भाव आगुआ आगुआ आम देखुले पूर्वर आम देखुले बारंबार यह खाली दिन मानक कि समय पर जितेबले कि पूर्णमी आसे से लहड़ी आसूला किटा मात्र प्रभावित होता किंतु आज सका वर्तमान पर्यंत संपूर्ण भाव पूरा रामायापाटनार पूरा सीमावर्ती अंचल कथा कहिबा सेही सीमावर्ती अंचल संपूर्ण भाव नष्ट लगी। खबर आगे जारी रही है तेज बीजेपी प्रेसमिट आसूस दास मोदी सरकार मोदी सरकार जो गुरुत्व टेस्टिंग ट्रेसिंग ट्रैकिंग को से या तार प्रतिफलन जे देशरे एबे विश्वर अन्य विकसित देश तुलन आम देश संक्रमण रे कम एवं आम देश रे मृत्यु हार कम एबे भारत वर्ष रे 10 लाख जनसंख्या रे मात्र 24,215 जन संक्रमित होउचंती जोटा कि अन्य विकसित राष्ट्र तुलन रे बेस कम तो तेणु ये जो ऐतिहासिक संख्या 85 कोटी टीकाकरण आज जाके एवं गोटे दिन रे सेप्टेम्बर 17 तारीख गोटे दिन रे 2.5 कोटी लोकों को टीकाकरण करवा एटा छोटिया कथा नुहे अन्य विकसित राष्ट्र अमेरिका हो अन्य राष्ट्र हो से माने टीकाकरण रे आमठ पछरे पड़चंती एवं प्रधानमंत्री मोदी नेतृत्व रे एटा आमे संभव कर पारचे एटा देशवासियों पाई अत्यंत खुशीर खबर किंतु जदि आम ओडिशा परिप्रेक्षी देखिबा केन्द्र सरकार मोदी सरकार को पाखरु जथेष्ट परिमाण रे सहायता मिलिला मिलिबा सत्वे मध्य अन्य पड़ोसी राज्य आमर जो रही जथा मध्यप्रदेश उत्तर प्रदेश झारखंड गुजरात ये सबू रे संक्रमण ह्रास पाउथुबा बेले ओडिशा रे संक्रमण कमिबार ना नौनी एवं केरल महाराष्ट्र तमिलनाडु कर्नाटक आंध्र प्रदेश मिजोराम पश्चिमबंग सह ओडिशा एबे संक्रमण रे अष्टम स्थान रे अछि देशव्यापी अष्टम स्थान रे अछि जोटा कि ओडिशा सरकार कोरोना मुकाबिला रो जो रोड मैप को संपूर्ण भाव रे विफल प्रमाणित करछि। ओडिशा रे एबे कोविड रोगी प्राय 5,666 जन जोटार 96% ओडिशा रे जेतिकि संक्रमित होउचंती तार 96% कोविड पेशेंट एबे संगरोध रे रहउचंती माने राज्य सरकार चिकित्सा जोगे दबारे विफल रहुचंती एटा दर्शौची ओडिशा रे कोविड स्थिति केते गंभीर गत मास जो मोट 974 जन मृत्यु बरण करथिले कोविड रु एवं ओडिशा रे मृत्यु हार 4.54% जोटा कि नेशनल एवरेज टू ढेर अधिका नेशनल एवरेज राष्ट्रीय हार होची
2.5%, କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଶାରେ ମୃତ୍ୟୁ ହାର ହେଉଛି 4.54%, ଯେଉଁଟାକି ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ହାରଠୁ 1.3% ଅଧିକ। ତେଣୁ କ'ଣ ପାଇଁକି ଓଡ଼ିଶାରେ ସଂକ୍ରମଣ ବଢ଼ୁଛି, କମିବାର ନାଁ ନେଉନି, ୟା ଉପରେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ତର୍ଜମା ଏବଂ ଅନୁଧ୍ୟାନ କରିବାର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି। କେବଳ ଗତ ମାସ ଓଡ଼ିଶାରେ 21,434 ମାମଲା ପଜିଟିଭ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଥିଲେ ଏବଂ ଏହା ଦେଶର ସପ୍ତମ ସର୍ବାଧିକ ରାଜ୍ୟ ଭାବରେ ପରିଗଣିତ ହେଉଛି। ଏହି ସଂଖ୍ୟା ଦେଖାଉଛି ଯେ କୋଭିଡ୍ ମୁକାବିଲାରେ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ପଛୁଆ ରହିଛନ୍ତି। ଓଡ଼ିଶାରେ ମାତ୍ର 24.46% RT-PCR ଟେଷ୍ଟ ହେଉଛି ଏବଂ 72 ସଦାସଙ୍କ ନେଇ ଚାଲୁଛି। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦି ପୁଣି ଥରେ ଦେଶକୁ ପ୍ରତ୍ୟାବର୍ତ୍ତନ କରୁଛନ୍ତି, ବିଦେଶ ଗସ୍ତ ରହିଥିଲା ଏବଂ ସଦାସଙ୍କ ଆପଣ ଚିତ୍ର ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି। माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत हो रहा है, तालियों के गड़गड़ाहट के द्वारा माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत अभिनंदन हम करते हैं। फेरिबा परे प्रधानमंत्री को वर्तमान पुष्पमाल दे स्वागत करा जाउछि एवं अभिनंदन जणा जाउछि। जेतु आपण जानिथिबे विदेश गस्तरे रहिथिले प्रधानमंत्री मोदी एवं शक्तिशाली राष्ट्रक सहित आलोचना करथिले। जो बाइडेन को कथा कोंतु कमला हरीश सहित आलोचना करथिले, विशेषकर जो रही बर्तमान स्थिति जहाँ रही अफगानिस्तान विशेषकर चाइनार जो भाई भाव रूप रही जो एक छत्रवाद चलाई चाइना ताकू केमती दमन ताकू केमती चेक दिजो ताकू केमती मात दिजो ताकू नहीं मध्य गोटे रणनीति प्रस्तुत कर गस्तर रही था विदेश ग्रस्त। वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी फेरुछंती देश को बोले भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की स्वागत है भाई, स्वागत है, स्वागत है भाई, स्वागत है, मोदी जी का स्वागत है। आज इस में उपस्थित भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री, हम सब लोग एक ग्लोबल लीडर के रूप में जो उन्होंने देश और दुनिया में समाज के लिए देश के लिए काम किया है, उसके लिए अपनी ओर से करोड़ों उनके प्रशंसक भर में हैं उनकी ओर से और भारत के करोड़ों लोगों की तरफ से उनमें हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। बात्या संपर्कित तो खबर पर नजर पकाई बा बात्या गुलाब बाड़ी आसुची एवं मध्यरात्रि सुधा दक्षिण ओडिशा निकटरे स्थलभाग छुईबार जहां संभावना रही। कलिंगपाटनम एवं गोपालपुर मध्यरे ଏହା ସ୍ଥଳଭାଗ ଛୁଇଁପାରେ ବାତ୍ୟା ଗୁଲାବ ଏବଂ ରାତି 9 ପରେ ସ୍ଥଳଭାଗ ଛୁଇଁବାର ଯାହା ସମ୍ଭାବନା ଦେଖାଯାଉଛି। ଲ୍ୟାଣ୍ଡଫଲ୍ ପ୍ରକ୍ରିୟା ପାଖାପାଖି 3 ଘଣ୍ଟା ଧରି ଜାରି ରହିବ ଏବଂ ପବନର ବେଗ ସର୍ବାଧିକ 90 କିଲୋମିଟର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାଇପାରେ, ଯେଉଁ ଝଟକା ପବନ କଥା କୁହାଯାଉଛି। କିନ୍ତୁ ପବନର ବେଗ ଯାହା ଆକଳନ କରାଯାଉଛି 70-80 କିଲୋମିଟର ମଧ୍ୟରେ ରହିବ, 75-85 ରହିବ। ବିଶେଷ କରି ପବନର ବେଗ 2 ଜିଲ୍ଲା ଯେଉଁ ରହିଛି ତାକୁ ନେଇ ଚିନ୍ତା ପ୍ରକଟ କରାଯାଉଛି। ଲ୍ୟାଣ୍ଡସ୍ଲାଇଡ୍ ହେବାର ମଧ୍ୟ ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି। ସେହିପରି ପୁରୀ, ଖୋର୍ଦ୍ଧା, ନବରଙ୍ଗପୁର, ରାୟଗଡ଼ା, କନ୍ଧମାଳ, କୋରାପୁଟ, ମାଲକାନଗିରିରେ ବି ପବନର ବେଗ ଘଣ୍ଟା ପ୍ରତି 45-55 ରହିବ ଏବଂ ସମୟକ୍ରମେ ପବନର ବେଗ ବଢ଼ିବା ସହିତ 65 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମଧ୍ୟ ପବନର ବେଗ ବଢ଼ିପାରେ। କଳିଙ୍ଗପାଟନମରେ ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ମନୋଜ ଅଛନ୍ତି। ମନୋଜ, ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟର ତାଜା ସ୍ଥିତି କ'ଣ? ଓକେ, ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଯୋଡ଼ି ହେବା ମନୋଜଙ୍କ ସହିତ ଏବଂ ଲଗାତାର ଭାବେ ଆମ ପ୍ରତିନିଧିମାନେ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋରେ ଅଛନ୍ତି। କ'ଣ ରହିଛି ରିଆଲିଟି ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛୁ ପ୍ରତିଟି ଦର୍ଶକଙ୍କ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ, ଟିକନିକ ଅପଡେଟ୍ ଦେବା ପାଇଁ ଯେ ବାତ୍ୟାର ସ୍ଥିତି କ'ଣ, କେତେ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ ବାତ୍ୟା ଓଡ଼ିଶା ଉପରେ, କ'ଣ ରହିବ ଏହାର ରୂପରେଖ, କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଭାବିତ ହେବ, ନା ଯେଉଁ ଆକଳନ ଥିଲା କେବଳ ସେଇ 2ଟି ଜିଲ୍ଲା ଅଧିକ ପ୍ରଭାବିତ ହେବ, ନା ବାତ୍ୟାର ଦିଗ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେବ, କାହିଁକି ନା ଏହି ଆଶା ଆଶଙ୍କା ମଧ୍ୟରେ ରହିଛି ଯେ ଯେତେ ସମୟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପାଣିରେ ବାତ୍ୟା ରହିବ ତାର ବେଗ କମୁଛି, ତେଣୁ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ଆହୁରି ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇପାରେ।
कौन रही कलिंगपट्टनम स्थिति सीधासख नहीं चलुच आम प्रतिनिधि मनोज आम सहित जोड़ लगातार भाव आमक टेक्निक अपडेट दे आस मनोज ताजा अपडेट कौन देवाक चाहिए बात्यार रूपरेख बर्तमान कौन रही बर्षार स्थिति कौन पवन रेग कौन बर्तमान रही कलिंगपट्टनम अशांत हबार लगी भाव देखते ये जो नदी आप पचपटे विजुअल मध्यम देखी पार्थ ये नदी हूँ वंशधारा आज कलिंगपट्टनम जो मुहाण रही समुद्र जो रास्ता देखिए जो पानी वंशधारा नदी पानी तो निहत भाव में जिते जो रात साढ़े नौटा भितर जो गुलाब लैंडफॉल करिवो लैंडफॉल कर जो प्रक्रिया तीन घंटा धरी जारी रोज से बेग तो 90 किलोमीटर भितर रु जो गता काली आज भितर नदी जलस्तर कथा कहवा निहत भाव में जो लगातार बर्षा लगे नदी जलस्तर लगातार बढ़िवार लगे कितु जहाँ नहीं जो कूलिया अंचल जो रही तीन रु चार खंड पांच खंड जो कलिंगपट्टनम समुद्र कूल को लगिक रही सब गाँ प्रभावित हमारे निहत भाव में आशंका देखा जा प्रशासन तरफ कह प्रशासन तरफ जो मैंने मत्स्यजीवी थे स्थानांतरित करलिंगपट्टनम गाँव जो लोक अच्छा वो तो से पक्का घर अच्छा कितु से सुरक्षा नहीं बर्तमान सुधा स्थानांतरित कर किंतु प्रशासन सजग अच्छा जदि कौन आपत्तिकर परिस्थिति देखा जाए तो निहत भाव में स्थानांतरित करी आम जितेबाला लैंडफॉल कथा कह तो देखो जो भाई प्रकार जलस्तर ये लगातार बढ़िवार लगुच्छ लगातार कलिंगपट्टनम वर्षा लग रही गत काली मध्य रात्रि 12 वर्षा आरंभ होता आज सुधा वर्षा लगातार जारी रही मैंने पाखापाखि 12 घंटा धरी लगातार कलिंगपट्टनम वर्षा हो आदि आम रेनफॉल कथा कह रात जो सन्ध्या 5 साढ़े 5 थी तार समय परिवर्तन हो सन्ध्या रात 9 साढ़े 9 भितर रेनफॉल करिवार सूचना होती है जितने भेद 90 किलोमीटर रोज बेग 90 किलोमीटर पर्यंत झटका पवन आसी पारे तबे बन्या स्थिति उपजि पारे जेमती मनोज आपण कहते लगाण वर्षा जो वर्तमान नदीर जलस्तर बढ़ुछि आ विशेषकर जो नदीकूले अंचलवासी रही तो स्थानांतर करा दैछि किंतु जो माने पक्का घरे अछन्ति सेमाने मध्य जलबंदी हो पारती स्थानांतर पर कौन प्रक्रिया आरंभ होलाडी कि प्रशासन सजग अच्छी तो नजर रखुचि तो खबर उपरे निवेदिता देखु प्रशासन द्वारा गत 24 घंटा धरी लगातार डाकबाजी द्वारा एम को सचेतन कर लोक बारंबार जदि आवश्यक अच्छी घर बाहर कि बन्या जल गाँ भर को आश्रय ने जदि भी कौन प्रकार अप्रीतिकर सृष्टि हुए से प्रशासन तरफ एनटीआरएफ अल्ट्राफेस सब टीम को नियुक्ति कर लोक मान अंचल लोक मान किंतु वंशधारा नदी स्थिति देखो जो भाव में यह नदी जलस्तर लगातार भाव में बढ़िया लगी तो जहाँ को नहीं कि बन्या आशंका निहत भाव में देखा जदि हुए तो गोलाप को लेकिन पवन रे जो सामुद्रिक बात्यार कौन क्षयति न हो पाए कितु जदि जो प्रकार जलस्तर बढ़िवार लगी तो बन्यार लोक अधिक क्षयति हमारे आशंका देखा निहती भाव में प्रशासन सजग अच्छी मनोज पूरा परिस्थिति उपरे नजर रखा जाउछि आपण जेमती कहते पवन बहवा सहित वर्षा मध्य धीरे धीरे आरंभ होला स्थिति आहुरी गंभीर हो पारे जेहेतु समय गड़ी चली तीव्रता बढ़ुची एवं जलस्तर में जितेबाड़ गुलाब स्थलभाग आड़ को मुहाँच यार तीव्रता कमुची जेहेतु विलंब हो पारे लैंडफॉल प्रक्रिय बहुत बहुत धन्यवाद।